Hello everyone, myself Dr. Kunal Mehta, one of the director and head of pediatric department, working as consultant pediatrician, neonatologist and intensivist at Seva Super Speciality and Critical Care Center, which has been functioning since 2013 at Dhule, Maharashtra. I am glad to tell you that when we started in 2013, we were the only hospital in Khandesh to give adult ICU, surgical ICU, medical ICU, PICU and NICU care. It gives me immense pleasure to tell you that our NICU is level 3 tertiary care and my team has worked really hard to save thousands of newborn babies, including preterm babies less than 800 grams. Along with cath lab, dialysis and CT scan under one roof. Our aim is to provide healthcare from neonat to geriatric under one roof, for which our team of specialties and super speciality like neurosurgeon, pediatric surgeon, cardiologist, nephrologist, urosurgeon, plastic surgeon are working 24/7 to give quality care to our patients. For providing this care, we have tied up with all government schemes like Mahatma Jyotiba Phule Jan Arogya Yojana, Pradhan Mantri Yojana for needy and poor patients, and cashless schemes for private patients. I feel proud to let you know that Seva Hospital was the first one in entire Khandesh to achieve NABH entry level accreditation, which is the benchmark for patient safety and quality care in healthcare industry. With everyone's blessings, few years back, we expanded our new wing with state-of-art modern medical services. Our journey haven't ended here. We are the only multi-specialty hospital to provide patient care along with postgraduate education affiliated by College of Physicians and Surgeons of Mumbai to post-MBBS doctors, and also BSc nursing courses affiliated by Maharashtra University of Health Sciences for upcoming future nursing staff. Thanks to our farsightedness that since beginning of the hospital, we were well equipped with liquid oxygen plant, the only one in Dhule, which helped us to extend uninterrupted services in COVID pandemic without any shutdown of medical services to both COVID and non-COVID patients simultaneously. Again, I am thankful to all our good wishers with help of whom we reached here at this stage. Thank you. मी डॉक्टर श्रीकांत बामणे मागच्या 9 वर्षांपासून सेवा सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल धुळे येथे मेंदू व मणक्यांच्या आजारासंबंधीची ट्रीटमेंट देत आहे. माझं न्यूरोसर्जरी या सुपर स्पेशालिटीचं प्रशिक्षण हे जगद्विख्यात सेठ जी एस मेडिकल कॉलेज व KEM हॉस्पिटल मुंबई इथे झाले आहे. आपल्या सेवा सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलमध्ये अपघातामध्ये मेंदू व मणक्यांना जी इजा होते त्यासंबंधीची ट्रीटमेंट, तसेच मेंदू व मणक्यांचे ट्युमर्स व विविध क्लिष्ट आजारांसंबंधीची आपण ट्रीटमेंट देतो. ही ट्रीटमेंट देत असताना आपल्याकडे अद्ययावत न्यूरो ICU व गरज लागेल तिथे ऑपरेशनसाठीचे सुसज्ज ऑपरेशन थिएटर, ज्यामध्ये लॅमिनार फ्लो व न्यूरो मायक्रोस्कोपची सुविधा देखील आहे. मागच्या 9 वर्षांमध्ये मेंदू मणक्याच्या जवळपास 2000 वर पेशंट्सचे ऑपरेशन यशस्वीरित्या सेवा सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलमध्ये करण्यात आले आहे. तरी मेंदू मणक्याच्या आजारांनी ग्रस्त पेशंट्सनी या सेवेचा लाभ घ्यावा ही विनंती. धन्यवाद. हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम शैजा मोर सेबास्टियन है. बेसिकली मैं केरला से हूँ. अभी महाराष्ट्र दुले में मैं पिछले 9 साल से है सेवा हॉस्पिटल से मैटर्न हूँ. और मेरे अंडर में 80 स्टाफ प्लस हमारा सेवा नर्सिंग इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट भी है. तो हमारा एम ऐसा है कि जो हमारा हॉस्पिटल ऑलरेडी NABH
एंट्री लेवल अक्रेडिटेड है, तो उसके हिसाब से हमारे प्रोटोकॉल्स, हमारे ट्रेनिंग, हमारे मॉड्यूल सब प्रिपेयर्ड है एक साल के पूरे। तो उसमें हम हर दिन स्टूडेंट और हमारे स्टाफ को और हॉस्पिटल एम्प्लॉयज़ को हम ट्रेनिंग देते और साथ में हम मॉक ड्रिल भी कराते, एक्स्पेशली जो इमरजेंसी कोर्स रहता है तो इमरजेंसी में कैसे काम करने का, तो हॉस्पिटल कॉम्पाउंड में आपको कैसे टीम क्रिएट करना है, उसके हिसाब से हम मॉक ड्रिल भी करते हैं। उसके हिसाब से उनको पूरा इम्प्रोवाइज़ करते हैं कि उनको अलर्ट कैसे रहना है और कैसे इमरजेंसी को हैंडल करना है, ये हमारा मेन एम है। और हमारे जो क्लासेस है हम हिंदी में देते हैं, क्योंकि हमारे जो कुछ क्लासेस हम अपडेट भी करते हैं यूट्यूब में, ताकि बाहर के जो लोग को भी ये समझ में आए कि हमको इमरजेंसी में क्या करना है। ये कोई हर कोई इसे बताते नहीं प्रॉपरली, तो हमारा टोटल एम ऐसे है कि हॉस्पिटल और जो भी हमारे जो आने वाले फ्यूचर के जो नर्सेस हैं उनको बेसिक और एडवांसली प्रॉपर आना चाहिए, उसे उसके हिसाब से और पेशेंट भी सेटिस्फाई रहेंगे और खुद का मन को भी सेटिस्फाई रहेंगे उनको अच्छी क्वालिटी दिया करके, ये हमारा मेन एम है। तो हम अभी भी उसके लिए पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं। तो मैं सबको ये कहना चाहूँगी कि अपनी हॉस्पिटल को क्वालिटी देना वो अपने हाथ में है, वो अपन जैसे विचार करते वैसे अपन कर सकते हैं। थैंक यू। मेरा नाम डॉक्टर निर्मल चौधरी है, मैं सेवा में पिछले 7 साल से एज अ फिजिशियन एंड इंटेंसिव केयर देख रहा हूँ। हमारे हॉस्पिटल में हर प्रकार के पेशेंट्स अटैक से होके, दम्मा, पैरालिसिस, इवन मेजर ऑपरेशंस भी होते हैं। अराउंड 100 बेड हॉस्पिटल है, हर मंथ 150 से 250 एडमिशंस रहते हैं सेवा में। प्लस हम हर महीने एक 8 से 10 कैंप अराउंड धुले सिटी के पास लेते हैं। एवरी तालुका प्लेसेस में हमारे कैंप्स कंडक्ट होते हैं।